Hi guys, Assalamu alaikum. You can see this कि ये बेबी बजीज है, बेबी ऑस्ट्रेलियन पैरट्स है जो कि इंजर्ड है सर से। और एक ये भी है, ये भी इंजर्ड है सर से, क्योंकि कुछ पैरट्स आपस में लड़ने लग जाते हैं और एक दूसरे के बेबीज़ को फिर वो ऐसे इंजर्ड करते हैं। तो हम हीलेट, ये होती है एक दवाई, हीलेट हम ये यूज़ कर सकते हैं इनके सर पे, ताकि ये इजीली ठीक हो सकें। इसी तरह सेम ऐसे बहुत ज़्यादा इंजर्ड है। हम इस तरह अच्छी तरह उसके सर पे आपने इसको लगा देना है। ओके।